अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू पाकिस्तानी रिएक्शन चैनल। एयरपोर्ट रोड ब्यूटिफिकेशन, ढाका एयरपोर्ट रोड के तो हम दीवाने हैं, काफी ज्यादा रिएक्शन किए। बट जो प्रोटेस्ट के बाद जो स्टूडेंट जो है बाहर निकले, उन्होंने ट्रैफिक का निजाम भी संभाला और जिस तरह स्टूडेंट ने सफाई की है, जिस तरह वॉल पेंट किया बाकायदा जो है उसी ब्यूटीफुल रोड को, ढाका एयरपोर्ट रोड को उसी तरह बल्कि और भी खूबसूरत बना। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज्यादा ये खूबसूरत अपडेट होने वाला है। ये एयरपोर्ट रोड ब्यूटीफिकेशन ढाका इज चेंजिंग, वो बहुत यार यूनिक वीडियो होने वाली है, बहुत यूनिक वीडियो होने वाली। देखते हैं कि स्टूडेंट ने कितना इसको अपडेट किया, क्योंकि सब अब स्टूडेंट के हाथ में आ गए। सही बात है, अब ढाका को जो है स्टूडेंट संभालने के एक न्यू ढाका जो है होने वाले। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर जो है सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, एक अच्छा सा कमेंट भी करें। तो बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को शुरू करते हैं। ओहो, बाकी यार भाई ये तो चेंज किया हुआ है पेंट्स वगैरह। कौन कहते हैं भाई, यहाँ प्रोटेस्ट हुआ है, मतलब के लोग निकले थे भाई, इतना साफ सुथरा पेंट्स वगैरह भी कर दिए। वाओ यार, वो देखो यार, ये फर्स्ट टाइम, मतलब ये प्रोटेस्ट के बाद भाई लोग खड़े उसको देखने के लिए, हर एक चीज जो है। अस्सलामु अलैकुम, कैमन आछेन सबाई। वालेकुम अस्सलाम। ढाका सब फ्लाईओवर एवं पोस्टर मुक्त परिष्कार परिच्छन्न होच्छे। ढाका सब महासड़कगुलो सड़कের ফুটপাথ ও অবৈধ গাড়ি পার্কিং বন্ধ করে সড়ক প্রশস্ত ও পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন করে সড়কগুলো একটি শৃঙ্খলার মধ্যে নিয়ে আসার চেষ্টা চলছে। গ্রাম বাংলা এবং দেশের ইতিহাস ও ঐতিহ্যকে ধারণ করে এসব চিত্রকর্ম আঁকা হয়েছে। আমাদের আজকের ভিডিওতে বিমানবন্দর, মহাসড়ক এবং আশপাশের সড়কের সৌন্দর্য তাই না টেনে পুরো ভিডিওটি দেখুন। আশা করি ভিডিওটি আপনাদের সবার ভালো লাগবে। বর্তমানে ঢাকা শহরের সড়কগুলো শৃঙ্খলা ফিরিয়ে আনা হয়েছে। সৌন্দর্য বর্ধনের কাজ দেখে নগরবাসীরা বলেছেন এখন জীবন্ত মনে হচ্ছে। এভাবে ঢাকার বড় স্থাপনা ও ফ্লাইওভারের পিলারগুলো রঙিন করে সাজালে ঝিমিয়ে পড়া শহরকে আরো প্রাণবন্ত মনে হবে। মানুষের রুচি ও ভাবনায় পরিবর্তন আসবে। বিগত কয়েক বছরে বিভিন্ন নির্মাণ প্রকল্প চলমান থাকার কারণে রাজধানী ঢাকা তার সৌন্দর্য হারিয়েছে। সেই সৌন্দর্য নতুন রূপে ফিরিয়ে আনার জন্য পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতার কাজ করেছে ছাত্র ভাই বোনেরা। ঢাকার প্রবেশদ্বার হিসেবে পরিচিত ঢাকা বিমানবন্দর মহাসড়ক এখন নতুন রূপে ঝলমলে হয়ে উঠেছে ডিজিটাল এই সড়ক। বিদেশি ভিজিটরদের মনে ইতিবাচক ধারণা তৈরি করতে এবং রাজধানীর সৌন্দর্য বৃদ্ধিতে এই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে। সড়কটি এমন দৃষ্টিনন্দনভাবে সাজানো হয়েছে, প্রথম দেখাতেই যেন মনে হয় এটি একটি পুরো এলাকাটি যেন সবুজের সমারোহ। রাস্তার দুপাশে বিভিন্ন প্রজাতির স্থানীয় ও বিদেশি গাছ লাগানো হয়েছে। खूबसूरत तरीन है भाई, ये तो मुझे इतना पसंद आया भाई। ये साइड रास्ता पाशे आधुनिक सोलर स्ट्रीट लाइट स्थापन करा हुआ है, जा रातेर बेलाय এই শট কে আরো দৃষ্টি নন্দন করে তোলে। ये पहले भी वैसे ही था, कोई डैमेज नहीं हुआ। हां, এবং হুইলচেয়ারে চলাচলের জন্য উপযোগী করা হয়েছে। এছাড়াও রাস্তার বিভিন্ন স্থানে আধুনিক ভাস্কর্য স্থাপন করা হয়েছে, যা রাস্তার সৌন্দর্য বৃদ্ধি করেছে। বিভিন্ন তথ্য প্রদানের জন্য এবং বিজ্ঞাপনের জন্য আধুনিক ডিজিটাল সাইনেজ স্থাপন করা হয়েছে। পরিচ্ছন্ন রাখার জন্য নিয়মিত বর্জ্য পরিষ্কার করা হচ্ছে এবং আধুনিক বর্জ্য ব্যবস্থাপনা চালু করা হয়েছে। আধুনিক এই ঢাকা বিমানবন্দর মহাসড়কের প্রায় সকল কাজ শেষ করার পর এখন অনেক আকর্ষণীয় ও মনোরম দেখাচ্ছে। গাছ লাগানোর ফলে পরিবেশ দূষণ কমেছে এবং রাস্তার তাপমাত্রাও নিয়ন্ত্রণে রয়েছে। এছাড়া রাস্তা প্রশস্ত করা এবং যানবাহন চলাচলের নিয়ম কানুন প্রয়োগের ফলে যানজট অনেক কমে গেছে। ঢাকা বিমানবন্দর মহাসড়ক সৌন্দর্য বর্ধন প্রকল্পে শুধু রাস্তার রূপই বদলেছে তা নয়, বরং পরিবেশ, অর্থনীতি এবং স্থানীয়দের জীবনযাত্রার মান উন্নতিতেও গুরুত্বপূর্ণ ভূমিকা পালন করছে।
ये तो बहुत फेमस जगह है ना। बहुत फेमस है भाई ये जगह। যানবাহন চলাচলের নিয়ম কানুন না মানার কারণে যানজট আরো তীব্র হয়। এই শহরের সড়ক কেবল ব্যস্তই নয় বরং বেশ চঞ্চলও বটে। একই সড়কে বিভিন্ন ধরনের যানবাহন চলাচল করে, যার মধ্যে রয়েছে রিকশা, বাস, ট্রাক, মোটরসাইকেল এবং এমনকি ঘোড়া গাড়িও। চালকরা প্রায়শই নিয়ম ভাঙে এবং তাদের নিজস্ব পথ তৈরি করে, যা দুর্ঘটনার ঝুঁকি আরও বাড়িয়ে তোলে। তবে বর্তমান সময়ে ঢাকার সড়ক ব্যবস্থা ক্রমাগত উন্নত হচ্ছে। সরকার নতুন রাস্তা নির্মাণ, বিদ্যমান রাস্তা প্রশস্ত করা এবং যানজট নিয়ন্ত্রণের জন্য বিভিন্ন পদক্ষেপ গ্রহণ করছে। বনানী এলাকায় ঢাকা এলিভেটেড এক্সপ্রেসওয়ের কাজ শেষ হওয়ার পর কিছু নতুন সড়ক তৈরি করা হয়েছে, যা এই সড়কটিকে করেছে আরও প্রশস্ত এবং যানজট মুক্ত। মৌসুম বহুত আচ্ছা হয়ে গেছে, অগস্ট মে মৌসুম আচ্ছা হয়ে যাতে বাংলাদেশ। এই বিমানবন্দর সড়কটি 8 লেনের, ঢাকার অন্যতম প্রধান সড়ক। এটি ঢাকা ময়মনসিংহ মহাসড়কের একটি অংশ। এটি ঢাকা শহরকে শাহজালাল আন্তর্জাতিক বিমানবন্দরের সাথে সংযুক্ত করেছে। কোন বিদেশি যদি বাংলাদেশে আসেন তখন তারা এই সড়কের সৌন্দর্য দেখে মুগ্ধ হবেন। আগে এই বিমানবন্দর সড়কে যানজটের কারণে প্রতিদিন গড়ে 100 মানুষের ফ্লাইট মিস হতো। বর্তমানে বিমানবন্দর সড়ক ছাড়াও আশেপাশের সড়কের শৃঙ্খলা ফিরিয়ে আনা হয়েছে। সড়কে ফুটপাত ছড়িয়ে সবকিছু একটা শৃঙ্খলার মধ্যে নিয়ে আসার চেষ্টা চলছে এবং ঢাকা এলিভেটেড এক্সপ্রেসওয়ে চালু হওয়াতে এই সড়কের উপর যানবাহনের চাপ অনেক অংশে কমে গেছে। যদিও এই উড়াল সড়কটি গণপরিবহনগুলো খুব একটা ব্যবহার করে না, অদূর ভবিষ্যতে ঢাকার প্রতিটি সড়ক হবে দৃষ্টিনন্দন ও যানজট মুক্ত। বহুত খুবসুরত ভিউ হ্যায়। ওয়াও, এলিভেটেড এক্সপ্রেসওয়ে ভি হ্যায় ওয়াহাঁ পে। खूबसूरत यार व्यू है भाई। एयरपोर्ट रोड तो ब्यूटीफुल है यार। हाँ। सब जगह में से एयरपोर्ट रोड जो है ना सबसे ज्यादा खूबसूरत है। না ট্রাফিক জ্যাম ভাই, আপ ডাইরেক্ট ডাইরেক্ট যাই ভাই এয়ারপোর্ট। তো বন্ধুগণ, এই ছিল আমাদের আজকের ভিডিও। ভিডিওটি কেমন লেগেছে কমেন্ট করে জানাবেন। সবাইকে অসংখ্য ধন্যবাদ ভিডিওটি দেখার জন্য। জবরদস্ত यार, कमाल की वीडियो। मजा आ गया यार, मजा आ गया यार। एक बात है, पहले हम जब वीडियो देखते थे हम शेख हसीना की पिक्चर देखते थे। हाँ। कि यार ये है वो है। अभी जो है, अबे वॉल पेंट्स पे जितने भी है स्टूडेंट्स की जो है, उनकी जो कुर्बानी है वो मतलब जो है हमें नजर आ रही है। हाँ। मतलब कि अभी ये जो बांग्लादेश कंट्री है ये स्टूडेंट की हो गई है। बिल्कुल। जगह जगह पे जिन लोगों ने कुर्बानियां दी है, जिन लोगों ने शेख हसीना को निकाला है, उनको मतलब जगह जगह आपको देखने को मिलेगा कि ये स्ट्रगल जो हुई है बांग्लादेश को सेकंड टाइम आजाद करने में। बिल्कुल। तो हमें वॉल पेंट्स पे वो जो है वो शो हो रहा है उनकी कुर्बानियां। तो स्टूडेंट ने ये काम भी अच्छा किया कि जो हिस्ट्री लिखी गई है। हाँ। अगर आप देखा जाए तो उसको बाकायदा जो है वॉल पेंट्स के जरिए जिंदा रखा गया है। बिल्कुल। तो ये बहुत बड़ी बात है यार। एक बात ये कि जब से स्टूडेंट्स का राज आया है भाई बांग्लादेश में। हाँ। तो और भी खूबसूरत हो गया बांग्लादेश। जिस तरह मतलब इसमें कहा गया कि ढाका हैज बीन चेंजिंग, इमेज हैज बीन चेंज। तो यार ये बात सच है 100% कि जब से राज आए ना स्टूडेंट्स का, न्यू ढाका और न्यू मतलब सेकंड इंडिपेंडेंस। तो भाई अगर हम ये वीडियो देख रहे हैं तो मतलब हर जगह जब जहाँ नजर जाती है भाई खूबसूरत ही खूबसूरत। सही बात है, क्योंकि ये जो स्टूडेंट्स का जो कुर्बानी दी है ना, तो उनका ये भाई। सही बात है। और जगह जगह से मैं आपको बताऊं कि
हर एक, चाहे स्टूडेंट हो या कोई आम इंसान हो, कोई भी हो, मतलब हाँ। हर एक बंदे ने जो है सफाई में जो है अपना हाथ बटाया। सही बात है। जगह जगह पे जो है बच्चे भी निकले हैं, नौजवान भी निकले हैं, यंगस्टर निकले हैं, स्टूडेंट निकले हैं, और उन्होंने मतलब एक जॉब समझी है। उन्होंने जिन जो भी घर से निकला उनको स्ट्रीट नजर आई, उन लोगों ने वॉल पेंट भी किया, उन लोगों ने जो है जगह को साफ भी रखा, कुछ लोगों ने जो ट्रैफिक का निजाम जो है संभाला क्योंकि पुलिस जो है भाग गई थी। तो जिसका जितना काम बनता था सब ने यही सोचा, और सबका मैं कमेंट्स भी पढ़ता हूँ स्टूडेंट का, उनका ये कहना है कि अभी ये हमारी कंट्री और हमें इसको जो है संभालना है। तो अभी स्टूडेंट ही खुद ही संभाले, सब कुछ अपने हाथ में लिया हुआ है, और सबको जितने भी ऐसे थे जो स्टूडेंट पे या जुल्म कर रहे थे कुछ भी, सब ने इस्तीफा दे दिया, सब रिजाइन कर चुके। अभी जो है जो स्टूडेंट चाहेंगे तो वैसे चलेगा। दिस इज बाकी मतलब ये मैं कहता हूँ कि शेख हसीना के बाद अभी ढाका और भी खूबसूरत लग रहा है। हाँ। देखा जाए तो बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। और अभी मैं चाहता हूँ कि जितने भी स्टूडेंट ने कुर्बानियां दी है इनके और भी स्ट्रीट्स वगैरह पे उनपे उनकी उनके पिक्चर, नाम उनके पिक्चर, मतलब इसमें हमने काफी देखा है। हाँ। वॉल्स पे जितने लोग शहीद हो गए स्टूडेंट्स और जिन लोगों ने कुर्बानी दी है। हाँ। उनके मतलब की डिजाइन बना दिए गए, उनके पेंट कर दिया ना, उनकी पिक्चर्स बना दी गई है। सही बात है, बिल्कुल। तो ये थी आज की खूबसूरत वीडियो। हम जब भी आज ढाका एयरपोर्ट रोड देखते थे तो बहुत अच्छा लगता था। अभी स्टूडेंट प्रोटेस्ट के बाद हमने देखा और भी ज्यादा खूबसूरत, और भी ज्यादा खूबसूरत, अभी और भी तरक्की करेगा भाई, तरक्की करेगा। दिस इज न्यू ढाका, अगर आप देखें ना, न्यू ढाका, न्यू ढाका सेकंड इंडिपेंडेंट के बाद न्यू ढाका। तो अमेजिंग वीडियो रही है, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। टेक केयर।